तो या गाइस कैसे हो आप। तो गाइस आज हम है ट्रक ड्राइवर। तो चलो अपनी गेम को स्टार्ट करते हैं। मैं थोड़ा सी अपनी गेम स्टार्ट कर ली है, तो चलो अभी करते हैं, जल्दी से चलते हैं। चलो अरे भाई ट्रक कंट्रोल क्यों नहीं होना। अरे लगता है एक्सीडेंट करवाएगा भाई। अरे प्लीज यार भाई मान जा। अरे तेरी ऐसे लगता है मुझे मेन मेन्यू पे जाना पड़ेगा। प्ले अगेन करता हूँ भाई। सब ट्रक क्यों नहीं घंटे और हो रहा था। मुझे लगता है ट्रक गुस्सा हो गया था। बोले हम चल पा। अच्छा स्टार्ट तो मैंने किया ही नहीं। ओके तो हम पीछे ले लेते हैं। ओके तो Let's get started. Drive safe. is the best things happen। मतलब कि इसका पता नहीं क्या होगा। ओ कुत्तेरी ठोकने वाला था। ठोकने वाला था ठोकने। तो चलते हैं भाई चलते। तो यार गैस अगर चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो। गाने लाते हैं वीडियो पर। अरे भाई रेडियो है ये। फिर करता हूँ रेडियो तो क्या आ गया भाई। तो चलो यार चलते हैं। Continue straight. पता है तेरे से ज़्यादा पता है। अब बोली ना मुँह तोड़ दूंगा। तो थोड़ा सा हम आगे चलते हैं। ओके तो हम आ चुके हैं भाई साहब। अभी मुझे मुड़ना है लेफ्ट के बाद सैटेलाइट ही चलना है। सैटेलाइट चलते हैं सैटेलाइट। तो चलो अब स्टॉप कभी कहते हैं। तेरी बोई साहब जी क्या हो गया। लगता है पीछे लेके जाना पड़ेगा। हेलो अरे भाई सुषमा का फोन तो नहीं आया। सुषमा का फोन तो नहीं आया। चल भाई निकाल ले। ਇਹਨੇ ਸਵਾਲੀਆਂ ਤੂੰ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਤਾ ਕਿ 1:30 ਵਜੇ ਤੁਰੇ ਆਪਾਂ। ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਹੀ ਕੁਛ। ਇਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਤਾ 1:30 ਵਜੇ ਤੁਰੇ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ। ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਮਾਂ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦੀ ਤਾਂ ਮਾਂ ਤੇ ਪੁੱਤ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ। अरे तुझे ज्यादा आग लगी है बीटू के। थिएटर लगी है मेरा भाई साहब। क्या है भाई साहब पीछे करते रहा हूँ। जी गलत तेरे ना मुंह पे थप्पड़ मारूं बाट के। ਪੜਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਦੇ ਕਿਹੜੇ ਪੇਪਰ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਲਿਆ ਉਹਨੇ। ਲੈ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇਕੱਠੇ ਗਏ ਆ। ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਗਏ ਆ।
हैं रोटी गया उल्टियाँ मारा बबे घर आ गए। ओके तो यार गैस एमी मुझे तंग करती रहती है, उसका मैंने इसलिए थप्पड़ मारा है। Turn left. भाई सब पता है, तेरे से ज्यादा पता है बे, चुप कर जा। ज़्यादा काफी खिलाता हूँ। तुझसे 2 मिनट चुप नहीं कर सकते? क्या चंडी आ गई पता मेरा बहुत अच्छी पहुंची है। तुझसे 2 मिनट चुप नहीं कर सकते? और मेरे जो चक्कर ओके तो यार चलते हैं हम। निकल जाता है मेरा तो यार क्या। पता नहीं कैसे नजर लगी है। जाने नहीं जा रहा था सारे दुकान बंद कर दिया। पापा का चला मैं तो क्या बोली थी और लगे तो बिल्कुल नहीं क्या बोली थी पास में जाना चुप कर जा। चलो ठीक है तुम ओके तो चलते हैं। वैसे अब मैं अपने टिलक कुछ ज़्यादा ही तेज चला रहा हूँ गाइस, दोस्तों कोई ना। ओ तेरी डांस की आज तो मेरा एक्सीडेंट हो जाता गाइस, आज तो पक्का हो जाता भाई। वो तो सब कि मैं सामने देख लिया, पर मैं अगर ना देखता ना तो समझो ट्रक ही ने मारा गया। अच्छा एक काम करूं, किसी को ठोकर देखूंगा। ओके तो चलो यार तो चलो यार चलते हैं। बस मैं थोड़ा सा ही रास्ता है, फिर हम पहुंच ही आएंगे अपनी कंपनी में। बस थोड़ी देर रुक जाओ। पेट्रोल भर थोड़ा सा, मुक जाएगा। वैसे गाड़ी लेता हूँ, पता नहीं होता पेट्रोल कभी मुक जाए, क्योंकि हमें ना बहुत दूर जाना है अभी। एक सेकंड भाई, यह पेट्रोल मैं नहीं देता हूँ। देखो तो भाई साहब कितना बड़ा है हमारे में, मैं पैसे ही खर्च करता रहता हूँ। इज द बेस्ट थिंग्स टू हैपन। मुझे पता नहीं लग रहा क्या लिखा हुआ है, अगर आपको समझ आया तो मुझे कमेंट में बता देना। और यार प्लीज़ यार गाइस सब्सक्राइब करा करो, मैं इतनी मेहनत करता हूँ भाई साहब। यार गाइस प्लीज़ यार सब्सक्राइब करा करो। तो चलो यार गाइस अभी हम चलते हैं। यार गाइस कर देना। तो गाइस एक बात तो मैं आपको बताना भूल ही गया, वो तो मैं आपको अभी रास्ते में ही बताऊंगा, पर रुक जाओ, पहले हम चलते हैं फिर मैं आपको बताता हूँ।
Exit right. अरे भाई तेरे से ज़्यादा पता है ना मुझे। तो हाँ गैस मैं ये कह रहा हूँ, एक सेकंड यार। सब्जी वाली और खानी है। यार ये देखो मेरी नई स्मार्ट वॉच, आपने देख ली। तो ये देखो मेरी नई स्मार्ट वॉच, ये मैंने अमेजोन से मंगाई है। इसके लिए तो लिख देना वॉच हो, स्मार्ट वॉच ओपी, तो यार लिख देना प्लीज़। यार आप सब्सक्राइब नहीं करते हो देख लो, या कर देना गाइस प्लीज़। तभी हम चलते हैं। ओके मैं नहीं ट्रक चलाने वाला, तुम भी चलो भाई। ट्रक चलाते चलाते मैं थक चुका हूँ भाई। मैं चलाता हूँ, एक्सीडेंट कर दिया तो। Continue straight. पैसे तो मुझे ही निकालने पड़ेंगे ना। वो तेरी बच गया भाई, नहीं तो मैं तो जाता। थोड़ा सा रास्ता रह चुका है हमारा। Continue straight. भाई पता है ना मुझे, मैं दिखा तो रहा है, फिर बोलते क्यों। 9 किलोमीटर रह चुका है हमारा रास्ता। Continue straight. Turn left. मुझे ना गेम वालों पे गुस्सा आ रहा है। अगर मैप दिया है तो बोलते क्यों हो, पता नहीं कैसे गेम वाले हैं। Turn right. गेम के ग्राफिक्स तो बहुत अच्छे हैं। तो चलो चलते हैं हम। ऑफ ही कर देता हूँ। ओके तो यह ये रही हमारी कंपनी। Continue straight. ओके तो यार रात भी हो चुकी है। Turn right. ओके तो यार गाइस, अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर देना। मैं बेटा 10 जो